दोस्तों, मैं हूं रोहित द टेक गाय। आज मैं लाया हूं आपके लिए बोट का नया स्पीकर। तो चलिए जल्दी से इसे अनबॉक्स करते हैं और जानते हैं इसके फीचर्स। तो हम इसके ब्लैक कलर की अनबॉक्सिंग करते हैं। ये इसका बॉक्स, यहाँ पे प्रोडक्ट की इमेज बनी हुई है और यहाँ पे कुछ इसके फीचर्स मेंशन हैं। 800 mAh की बैटरी है जो कि अप टू 4 आवर्स बैकअप देगी आपको। IPX7 वाटर रेजिस्टेंट है ये स्पीकर। यहाँ पे बोट का लोगो है, यहाँ पे बोट का नाम प्रिंटेड है। इसके अलावा ये 5 वॉट्स आउटपुट के साथ है। 52 mm का ड्राइवर है इसका। अप टू 4 आवर्स ऑफ प्लेबैक है अगर आप कंटिन्यूस चलाएंगे, और ब्लूटूथ 5.0 के साथ आता है ये स्पीकर। तो चलिए इसके बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है। ये रहा इसका स्पीकर, इसे फिलहाल साइड पे रखते हैं। इसकी एक्सेसरी देख लें सबसे पहले। यहाँ पे इसका वारंटी कार्ड है जहाँ पे बोट ने 1 साल की वारंटी दे रखी है। आप बारकोड स्कैन करके इसकी वारंटी क्लेम कर सकते हैं बोट की वेबसाइट पे। इसके अलावा इसमें ये छोटा सा कैटलॉग है जिसपे प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, और बाकी प्रोडक्ट्स की तरह यहाँ भी बोट ने एक छोटा सा कैटलॉग दे रखा है अपने बाकी प्रोडक्ट्स का। एक ऑक्स केबल है, एक चार्जिंग केबल है जो कि नॉर्मल माइक्रो USB केबल है। तो दोस्तों ये है बोट का स्टोन 190 ब्लूटूथ स्पीकर। देखने में तो काफ़ी पोर्टेबल साइज है इसका, और फ्रंट पे ग्रिल है जो इसकी काफ़ी अच्छे मटेरियल की है। थोड़ी हार्ड है बट अच्छा मटेरियल यूज़ किया हुआ है। यहाँ पे बोट ने अपना लोगो एनग्रेव कर रखा है, और फ्रंट साइड पे इसके वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम अप और प्ले पॉज का बटन दे रखा है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। ग्रिल मटेरियल काफ़ी अच्छा है इसका। इसकी बैक साइड पे देखते हैं, यहाँ पे बोट मॉडल मेंशन है, इसकी आउटपुट है, और यहाँ पे इसको ओपन करके देखते हैं क्या है इसमें। ओके, यहाँ पे इसका चार्जिंग पोर्ट है जो कि माइक्रो USB है, और ऑक्स मोड के लिए ऑक्स पोर्ट दिया हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे ये छोटे बटन्स बने हुए हैं पावर ऑन के लिए, और ये इसका मोड चेंज करने के लिए। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इसमें सिर्फ 2 ही मोड सपोर्टेड हैं, एक ब्लूटूथ और दूसरा ऑक्स। यहाँ पे मैं आपको एक और फीचर इसका बता दूं, ये TWS फंक्शन के साथ आता है, जिसका मतलब है कि आप सेम इस तरह के अगर आपके पास 2 स्पीकर हैं तो आप आपस में उनको कनेक्ट करके सेम सॉन्ग दोनों पे एक साथ प्ले कर सकते हैं। ये हैंग करने के लिए यहाँ पे आपको एक ये छोटा सा ऑप्शन दे रखा है इसके साथ। ऑल्सो इसके अंदर बिल्ड इन माइक है, तो आप इसे कॉलिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। आप इसमें गूगल असिस्टेंट भी ऑन कर सकते हैं। आपको सिंगल प्रेस करना है पावर बटन को, ये ऑटोमेटिकली आपके फोन में गूगल असिस्टेंट की कमांड उठा लेगा। तो चलिए इसकी साउंड क्वालिटी चेक करते हैं हम। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair.
ओवरऑल इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी लाउड है ये स्पीकर। अगर आप कोई और 5 वोट किसी अदर ब्रांड में देखेंगे उसके कंपैरेटिव इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। सिर्फ एक चीज़ जो मुझे लगी वो है इसकी बेस। इसकी बेस इतनी अच्छी नहीं है, बट प्राइस को देखते हुए अच्छी साउंड है इसकी। ये नॉर्मली 60 से 70 मिनट्स में फुल चार्ज हो जाता है, और फुल चार्ज के बाद ये फुल वॉल्यूम पे आपको ऑलमोस्ट 3 से 3.5 घंटे का बैकअप देगा। तो चलिए इसका TWS फंक्शन मैं आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ एक बार। आपको इन दोनों को एक साथ पावर ऑन करना है। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair. इसके बाद किसी एक के प्ले बटन को 2 सेकंड के लिए दबाना है। एक बीप की आवाज आएगी और ये ऑटोमेटिकली दूसरे स्पीकर से कनेक्ट हो जाएगा विद इन 5 सेकेंड्स। You're now connected to Stone 190. Maximum volume. ओके, अभी दोनों एक साथ कनेक्टेड हैं। आप अपने फोन का ब्लूटूथ ऑन करके किसी एक को कनेक्ट करना है आपने अब। You're now connected to Stone 190. Maximum volume. तो दोस्तों, अगर आपका बजट लिमिटेड है और आप इस प्राइस में अच्छी साउंड का स्पीकर ढूंढ रहे हैं तो ये एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है, आपको मिल जाता है। तो विदाउट एनी डाउट आप ये परचेज कर सकते हैं अमेज़ॉन से, और देखने में भी ये काफ़ी अच्छा लगता है और पोर्टेबल है। आप इजीली इसे आप अपनी पॉकेट में, अपने हैंडबैग में, अपने लैपटॉप बैग में कहीं भी इसे आप साथ में ले जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये था बोट के स्टोन 190 का रिव्यू। अगर आपको रिव्यू अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। ऑल्सो अगर आपको प्रोडक्ट अच्छा लगे तो डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए लिंक से आप बाय कर सकते हैं। ऑल्सो गिव अवे के लिए डिस्क्रिप्शन पे दिए लिंक पे आप रजिस्टर कर सकते हैं। स्टे सेफ, स्टे होम, गुड बाय।